वाराणसी के बाड़ागांव थाना क्षेत्र के हरुआ बाजार में स्थित यूनियन बैंक ऑफ इंडिया की शाखा में देर रात के बाद एक इमरजेंसी सायरन बजने लगे, जिसकी सूचना आसपास के लोगों ने स्थानीय चौकी प्रभारी सत्य प्रकाश सिंह को दी। सूचना मिलने के बाद मौके पर पहुंची पुलिस ने बैंक को घेर लिया। पुलिस ने बैंक कर्मियों को सूचना दी। मौके पर पहुंचे बैंक कर्मी ने बैंक का ताला खोलकर देखा तो उसमें कोई नहीं मिला। अधिकारियों ने आशंका व्यक्त करते हुए बताया कि चूहे के कारण सायरन बजने लगा था। उसके बाद लोगों ने राहत की सांस ली। वाराणसी से नेहा पाठक की रिपोर्ट।